देखिए, सबसे पहले ये जो गियर है इसमें थोड़ा सा ग्रीसिंग कर लेंगे। क्या है, गियर के फंसता है उसके वजह से भी होता है। उसके बाद ये जो रोलर है, ये रोलर की वजह से 95% साउंड आता है। तो इस रोलर को खोल के अच्छा से पानी में साफ़ करके ये जो दिख रहा है इसमें थोड़ा सा ग्रीसिंग कर देंगे। उसके बाद ये जो पट्टी है इसको भी अच्छे से ब्रश में साफ़ कर लेंगे। फिर उसके बाद इसको फिट कर देंगे जैसे फिटिंग था, उसको फिटिंग करके अब देखते हैं इसका फाइनल शॉट। इसको हम अब कॉपी कर लेंगे, देखते हैं पहले जैसा साउंड आ रहा है कि नहीं आ रहा है। देखिए, अभी कोई पहले जैसा साउंड नहीं आ रहा है, पहले कीर कीर का साउंड आता था। देखिए कितना प्यार से प्रिंटर निकल गया बाहर और प्रिंट भी अच्छा आ रहा है। ठीक है।